बस जो अभी आपने देखी तो आप पहचान ही गए होंगे। ये वही बस है जिसमें अहमद शाह की एंट्री होती है। इस एंट्री से पहले जो आप एक साउंड इफेक्ट सुनते, आइए मैं आपको बताता हूँ वो कहाँ से प्ले होता है। आइए। आपके सारे डब्बों के अंदर जिसमें 1 ग्राम 3 तोला 10 तोला 20 तोला है, उसको आप अभी के अभी सारे डब्बे छोड़े और 2 गाड़ियां, 2 गाड़ियां, 2 गाड़ियां, फैसला करो। आज नहीं निकलेगा, पक्की बात है। तो नहीं चाहिए, बोल तो नहीं चाहिए। क्या था ड्रेजर बॉक्स के अंदर? वो फिर अगर चाहिए तो बोलो हाँ, अगर नहीं चाहिए तो बोलो ना, तो बोलो हाँ।